रुको रुको भाई लोग, अब आप लोग को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने ही मैरवा में खोल चुका है विमल इलेक्ट्रिक सेंटर, जहां मोटर वॉन्डिंग फैन टेबल, फैन स्टेन फैन और क्लीन फैन का वंडिंग किया जाता है। और यहाँ इलेक्ट्रिक के सभी सामानों का रिपेयरिंग किया जाता है। यहाँ नया मोटर नया फैन भी मिलता है और सेकेंड हैंड मोटर भी मिलता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और इन्वर्टर भी मिलता है सेकेंड हैंड, और मिलने का पता होगा मैरवा धम दरूली रोड टेम्पू स्टैंड के पास। तो आप जल्दी जल्दी